चल रहा है और उम्मीद है 3 तारीख तक उसे पूरा करेंगे। विनोद अपने हिसाब से क्या जनपद हरदोई में सांडी के नाम से जो पक्षी विहार है, वहाँ पे हम लोगों ने एक प्रयास करने की कोशिश कर रहे हैं पूरे प्रशासन की तरफ से कि हम लोग सांडी बर्ड फेस्टिवल, सांडी पक्षी महोत्सव के रूप में एक उत्सव मनाएं, जहाँ पे 3 से 5 फरवरी के बीच में प्रयास यही रहेगा कि न केवल इस साल बल्कि हर साल इस तरह से सांडी को सेलिब्रेट करा जाए, सांडी पक्षी विहार को, जिससे टूरिज़्म के नक्शे पर उभर के सांडी का महत्व है। न केवल लखनऊ और आसपास के लोग बल्कि उत्तर प्रदेश के सभी लोग इसके बारे में जानें कि यहाँ पे कितनी नायाब तरीके की पक्षी हर साल खासकर माइग्रेटरी सीज़न में यहाँ पे आते हैं। पर हमने ये देखा कि जनपद के लोग भी इससे अभी तक जुड़ नहीं पाए, तो उसकी यही सोच को आगे बढ़ाते हुए ये निर्णय लिया गया कि एक महोत्सव के रूप में इसे करा जाए। इस महोत्सव में बच्चों को जोड़ा जाएगा, हरदोई के समस्त वर्ग के लोगों को जोड़ा जाएगा, परिवारों को जोड़ा जाएगा कि इन 3 दिनों में ये लोग वहाँ पर आएँ, बर्ड वॉक करें, नेचर से जुड़ें, एनवायरनमेंट फ्रेंडली माध्यमों से वहाँ पे जुड़े। कई तरह के कंपटीशन कराए जाएंगे बच्चों के लिए, पेंटिंग कंपटीशन, फोटोग्राफी कंपटीशन, रंगोली कंपटीशन, खान पान की वहाँ पे व्यवस्था रहेगी है। कोशिश ये करी जाएगी कि खासकर आने वाले जनरेशन को एनवायरमेंटली सेंसिटिव करा जाए। जब वो इससे जुड़ेंगे, यहाँ के विशेषज्ञ जो पक्षियों के ऊपर विशेषज्ञ हैं उनको भी इसमें बुलाया जा रहा है, तो वो लोग आके जब बच्चों से बातें करेंगे तो बच्चों को पर्यावरण के प्रति एक जागरूकता होगी और ख़ासकर अपने शहर के बारे में, अपने ज़िले की में जो इतनी नायाब बर्ड सेंचुरी है इसके बारे में बच्चे जानेंगे, आसपास के जनपद के लोग जानेंगे और प्रदेशवासी जानेंगे। थैंक यू।